देखिए फ्रेंड्स, आज हम लोग करील का भुंजिया बना रहे हैं। ये देखिए करील, जो लंबा करील था उसको हम छोटा छोटा पतला पतला काट लिए हैं और इसको भूंजने के लिए यहाँ ताई चढ़ा दिए हैं। और इसमें देखिए सरसों का तेल डाल दिए हैं जो कि बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब इसमें तड़का डालने के लिए ये सरसों है, काला सरसों और हरा मिर्च, इसको हम यहाँ डाल देंगे। ढक देते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा छिटकता है इधर उधर, इसीलिए इसको ढक देते हैं। अब ये तड़क गया होगा, ये देखिए बहुत अच्छा इसका फ़ौरन हो गया। अब इसमें ये जो करील है धो चुके हैं, इसको डाल देते हैं। अब इसमें डाल दे रहे हैं नमक, ये रहा हल्दी, हल्दी भी डाल देंगे फ्रेंड्स। अब इसको अच्छा से ऊपर नीचे करके चला लेंगे फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, करील भुना के तैयार हो गया। ये कितना अच्छा भुना गया है करारा।